आज मैं तुम्हें ऐसे बटन्स दिखाता हूँ जो दबाते ही मूड बना देंगे। अरे भाई साउंड इफेक्ट्स की बात कर रहा हूँ। अब वो तुम्हें इग्नोर करेगी तो चलेगा, पर तुम अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट्स को तो इग्नोर नहीं कर सकते ना, वरना वीडियो ठंडी मेरा मतलब बोरिंग लग सकती है। इस वेबसाइट पर हर साउंड इफेक्ट के आगे एक बटन देखने को मिल जाएगा। क्या ये क्या बक रहे हो मादर? जो इतना सेटिस्फाइंग है कि बार बार दबाने का मन करेगा। साउंड इफेक्ट्स भाई, जिसका अच्छा लगे दबा दो। डाउनलोड वाला बटन भाई, वेबसाइट का नाम मैंने पिन कमेंट में दबा दी, मैं मतलब लगा दिया है।